हेलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चैनल नितेश एजुकेशन पॉइंट। राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी एग्ज़ाम से जुड़ी बहुत बड़ी खबर आ रही है। राजस्थान हाई कोर्ट जोधपुर के द्वारा 4 ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं, जिसमें बताया गया है कि अभ्यर्थी अपना एडमिट कार्ड प्राप्त कर ले टाइपिंग टेस्ट के लिए, और आपको वो अपने ऑफिशियल वेबसाइट sc.raj.in से प्राप्त कर सकते हैं। उसमें एडमिट कार्ड ऑप्शन आएगा, उससे आप राजस्थान हाईकोर्ट भर्ती एलडीसी के टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसमें यही इंस्ट्रक्शन दिया गया है इस प्रेस नोट में। और आगे प्रेस नोट में चलते अपन, इसके अंदर इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि अभ्यर्थियों को क्या क्या लाना है। उस हिसाब से जब इसमें फ़ोटो लानी है, और भी इंस्ट्रक्शन हैं, सभी तरह के इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करने हैं। देख सकते हैं आप, सभी तरह के इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, और इसमें भी यही है, सभी तरह के इंस्ट्रक्शन है, इनको पढ़ के जाना है सब तरीके से, ढंग से। कंप्यूटर टेस्ट के लिए भी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, ये देख सकते हैं आप। इंस्ट्रक्शन को पढ़ के उस हिसाब से परीक्षा देनी है, देख सकते हैं। ये भी दे, और बाकी इंस्ट्रक्शन सबको पढ़ना है। आप 15 प्रकार के इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, सबको पढ़ के जाना है और उनको फॉलो करना है। जब भी परीक्षा में पास हो पाओगे आप। इत्मीनान से परीक्षा देनी है। तो एक प्रेस नोट ये है कि जो डिसेबल है उनके लिए रोल नंबर जारी किए गए हैं। 23 अभ्यर्थियों के रोल नंबर जारी किए गए हैं। धन्यवाद। ऐसी महत्वपूर्ण खबरों को जानने के लिए नितेश एजुकेशन पॉइंट को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट करें।